हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल unboxingzeal.com। आ चुके हैं एक फ्रेश नए वीडियो के साथ। इस वीडियो के अंदर हम अनबॉक्सिंग नहीं करने वाले हैं। इस वीडियो के अंदर हम एक पीसी बिल्ड करने वाले हैं। हम बजट पीसी बिल्ड करने वाले हैं, वेरी लो कॉस्ट पीसी बिल्ड, जिसका बजट रहने वाला है 23,750 के आसपास के अंदर। हम आपको बेस्ट वैल्यू निकाल के देने वाले हैं। परफॉर्मेंस बिल्ड होने वाला है। हम इसको गेमिंग बिल्ड भी कह सकते हैं, लो बजट गेमिंग बिल्ड, और इसे हम परफॉर्मेंस निकालने वाले हैं। हम इसके ऊपर ओवरऑल एस्थेटिक्स पे काम नहीं करने वाले हैं, क्योंकि इस बजट ये हमें अलाउ नहीं करता है बजट एस्थेटिक पे काम करने हैं। अगर हम एस्थेटिक्स के पीछे जाते हैं, एस्थेटिकली हम महंगे महंगे कैबिनेट्स यूज़ करते हैं और चीज़ें करते हैं, तो उसके अंदर अपना कॉस्ट ऊपर चले जाता है और हम फिर उस कॉस्ट को इसके अंदर कट डाउन करने की वजह से अच्छे प्रोसेसर और वैल्यूज़ नहीं दे पाते। So if you are here to see a very good looking gaming PC build, then this is not the video for you। ये बेसिकली परफॉर्मेंस बिल्ड होने वाला है, परफॉर्मेंस बजट पीसी बिल्ड। सो हमारा फोकस रहा है पूरे इसके अंदर कि हम इस प्राइस पॉइंट के अंदर 23,750 के प्राइस पॉइंट के अंदर बेस्ट से बेस्ट क्या निकल सकता है वो निकाल के आपको दिखाने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। सो कीप वॉचिंग एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले ये कुछ इस तरीके का हमारा कंपोनेंट्स हैं, देख सकते हैं। इसके अंदर सारे हमने कंपोनेंट्स रखे हुए हैं, देख सकते हैं। सब चीज़ों के बॉक्सेस हैं। ये पैकेजिंग है, कुछ इस तरीके से दिखती है। हमारी जेनिस SSD है, वेस्टर्न डिजिटल की हार्ड डिस्क है, ADATA की रैम है, नीचे हमारा मदरबोर्ड का बॉक्स है। सो लेट्स स्टार्ट बिल्डिंग इट। सबसे पहले हम अपना कैबिनेट खोलते हैं। ज़ेब्रॉनिक्स का स्टैंडर्ड लुकिंग कैबिनेट है, बहुत ही मिनिमम। ये हमें 1400 के प्राइस पॉइंट में मिल गया था। इन सब चीज़ों के प्राइसेस मैं आपको एंड ऑफ द वीडियो में देने वाला हूँ। लिस्ट आपको दे दूंगा सबके प्राइसेस की, किस किस का कितना प्राइस पड़ा है आपको, और उन्हें कम से कम बजट के अंदर क्या बेस्ट निकाल सकते हो। इसलिए हमने ज़्यादा पैसा नहीं लगाया है कैबिनेट के ऊपर। हमने एक स्टैंडर्ड कैबिनेट ले लिए, जिसके साथ हमें 450 वाट की सप्लाई मिल गई है, जो कि 1400 रुपीज़ में हमें नेहरू प्लेस मार्केट से मिल गई थी। कोई दिक्कत नहीं है। लेट्स क्विकली ओपन द कैबिनेट। ये 450 वाट की सप्लाई निकली है इस कैबिनेट के अंदर, देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। काफ़ी स्टैंडर्ड कैबिनेट है, नथिंग फैंसी। दूसरी साइड के भी हम पैनल खोल लेते हैं। सो इट्स इजी फॉर असेंबलिंग द मदरबोर्ड एंड अदर SSDs एंड एक्स्ट्रा हार्ड ड्राइव्स। ये हमारा MSI की तरफ से आने वाला H410M Pro VH मदरबोर्ड है, जो कि इस बिल्ड के हिसाब से काफ़ी अच्छा वर्क करने वाला है। कोई दिक्कत परेशानी नहीं आने वाली है। हमने MSI का मदरबोर्ड यूज़ किया है। देख सकते हैं कुछ इस तरीके का बॉक्स पैकेजिंग मिला है मदरबोर्ड का। पीछे से कुछ बॉक्स डिटेल्स हैं, सारी मदरबोर्ड के कंपोनेंट्स के बारे में डिटेल लिखी हुई है सारी, पीछे देख सकते हैं। चलिए क्विकली ओपन करते हैं। ये हमारा मदरबोर्ड निकला है। ये कुछ SATA केबल्स निकली हैं। ये बैक पैनल निकला है, स्टिकर्स, सीरियल नंबर समथिंग, ये सब डिटेल निकली है पीछे बॉक्स के अंदर, नथिंग फैंसी। MSI का स्टिकर निकला है, सम CD मदरबोर्ड ड्राइवर CD, पेपर वर्क जनरल नीचे से, काफ़ी स्टैंडर्ड है। कोई इंस्टॉलेशन गाइड वगैरह सब मिला है, किस तरीके से आपको कनेक्शंस करने हैं सारे इस गाइड में आपको पता चल जाता है। सारे कनेक्शंस वगैरह कैसे किए जाएंगे कैसे नहीं। तो सबसे पहले हम अपना मदरबोर्ड खोलते हैं। लेट्स कट द सील। रैपिंग से बाहर निकालते हैं अपना मदरबोर्ड। काफ़ी नीट लुकिंग बेसिक कीबोर्ड लग रहा है, काफ़ी अच्छा है। 2 रैम स्लॉट मिल जाते हैं हमें इसके साथ, 6 USB पोर्ट्स मिल जाते हैं, देख सकते हैं। लैंड पोर्ट, ऑडियो, दिस इज़ हाउ दे आर, देख सकते हैं। 2 रैम स्लॉट्स हैं हमारे पास। NVMe M.2 का स्लॉट भी है इसके अंदर। अच्छी चीज़ ये है, ये हमारी ADATA की रैम लगाने वाले हैं हम इसके अंदर। सबसे पहले हम अपने ADATA के आने वाले 2666 मेगाहर्ट्ज़ की रैम लगा लेते हैं इसके अंदर। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से रैम पैकेजिंग है, देख सकते हैं आप, इस तरीके से दिखती है। पीछे से कुछ ये डिटेल्स दे रखी हैं रैम के बारे में। लेट्स क्विकली अनरैप द रैम।
कुछ इस तरीके से रैम निकल के आई है। काफ़ी बेसिक लुक दिया है रैम को इस बजट के अंदर। एडाटा की तरफ से आने वाली हीट सिंक नहीं है, सो दिस इज़ वन बैड थिंग वी डिडंट रियलाइज वाइल परचेजिंग द रैम, बट इट्स ओके। एडाटा ने काफ़ी अच्छी क्वालिटी की रैम्स बनाई हैं, तो इट वर्क्स फाइन। हमने स्लॉट इन कर दिए जल्दी से अपनी 8 GB का रैम स्टिक। Then here is our Intel Core i3 processor that is of 10105F. This is how the box looks like. चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं, सील कट करते हैं, निकालते हैं अपना प्रोसेसर। कुछ इस तरीके का बॉक्स निकल के आया है। ये कुछ Intel प्रोसेसर गाइड है मिला है साथ में विद स्टिकर ऑन इट, देख सकते हैं। साइड में रखते हैं इसको। ये हमारा कार्डबोर्ड बॉक्स है जिसके अंदर हमारा एक साइड में प्रोसेसर लगा हुआ है। प्रोसेसर चिप हमारी साइड में रखी हुई है, देख सकते हैं। कुछ इस तरीके से पैकेजिंग है इसकी, एंड यू कैन सी इट इज़ इंटेल i3 10105F कोर i3। इट इज़ 10th जनरेशन विद 3.7 GHz ऑफ स्पीड। ये हमारे इसके साथ फ़ैन आया है, जो प्रोसेसर CPU फ़ैन मिला है साथ में इसके इंटेल की तरफ से, देख सकते हैं। इंटेल की ब्रांडिंग है कुछ इस तरीके का, नीट फिनिश में, काफ़ी बेसिक सा है, गुड लुकिंग फ़ैन। लेट्स क्विकली माउंट द प्रोसेसर एंड फैन itself on the board. So see, here's the processor itself. Let's quickly put it into the socket. इस तरीके से इजीली आप सेटल इन कर सकते हैं अपने प्रोसेसर को मदरबोर्ड पे रख के, एंड लेट्स क्लिप इट इजी। हम अपना फ़ैन सेटल करेंगे इसके ऊपर, पोजीशन करेंगे चारों साइड से सेटल करके। दिस इज़ हाउ यू कैन डू दिस, वेरी इजी। फिर हम इनको लॉक कर देंगे अंदर पुश करने के बाद, सो दैट इट फिक्सेस इटसेल्फ टाइटली ऑन टू द बोर्ड। केबल है, इस पोर्ट में कनेक्ट कर लेते हैं इसको हम पावर के लिए। हमारा प्रोसेसर एंड फैन भी कनेक्ट हो गया है इजीली। लेट्स नाउ फिक्स आवर मदरबोर्ड इनटू द कैबिनेट। सबसे पहले सप्लाई फिट करेंगे हम अपनी। लेट्स अनरैप द पावर सप्लाई। चलिए इसको टाइम लैप्स में फटाफट से फिक्स कर लेते हैं, एंड देन आगे बात करते हैं। चलिए हमारा पावर सप्लाई फिक्स कर लिया हमने। अब ये हमारी मदरबोर्ड की जो प्लेट हम लगाने वाले हैं पीछे, जिसमें हम सेट करेंगे अपना मदरबोर्ड, जो प्लेट के नीचे हमारे पोर्ट्स निकलेंगे वो सेट कर लेते हैं फटाफट से। कुछ इस तरीके से फिट हो जाएगी ये। लेट्स नाउ फिट आवर मदरबोर्ड इनसाइड क्विकली। इजीली कुछ इस तरीके से आप सेटल कर सकते हैं अपने मदरबोर्ड को इस तरीके से। चलिए क्विकली अब हमने सेट कर लिया है। हम इसको अब स्क्रू कर देते हैं, अपने बोर्ड को अच्छे से फिक्स कर देते हैं, सारे स्क्रूज इसके अंदर क्विकली। हमने स्क्रूज सारे फिट कर लिए हैं। लेट्स क्विकली मेक द कनेक्शंस। ये कुछ हमारे कैबिनेट के फ्रंट पैनल के कनेक्शंस कर लिए जा रहे हैं यहाँ से इस तरीके से। लेट्स नाउ क्विकली हम अपना ग्राफिक कार्ड लगा लेते हैं जल्दी से। GT 710 कुछ इस तरीके के बॉक्स पैकेजिंग के साथ आया हमारा। GeForce GT 710 देख सकते हैं, बैक से कुछ इस तरीके से दिखता है, टॉप से कुछ इस तरीके से। लेट्स क्विकली ओपन द बॉक्स। ये कुछ इस तरीके से पैकेजिंग निकली है, फोम है, उधर कुछ जनरल स्टार्टर गाइड एंड बुकलेट है, CD फॉर ड्राइवर्स है कलरफुल की तरफ से आने वाली, साइड में रखते हैं। इसके साथ भी कुछ सी पे अपना पैनल टाइप का निकला है, और ये हमारा ग्राफिक कार्ड है पैकेजिंग के अंदर। लेट्स क्विकली अनरैप द ग्राफिक कार्ड ऑल्सो। लेट्स कट द सील। काफ़ी नीट एंड क्यूट लुकिंग ग्राफिक कार्ड है, छोटा सा देख सकते हैं, बट इट विल वर्क फाइन, जस्ट फाइन विद दिस प्रोसेसर। इस तरीके से पोजीशन करेंगे तो इजीली सॉकेट इन हो जाएगा आपका ये मदरबोर्ड के अंदर। कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है, इजीली फिट हो गया है वो, देख सकते हैं। क्विकली इसके स्क्रूज फिक्स कर देते हैं। तो चलिए हमारा ग्राफिक कार्ड भी सही से फिक्स हो गया है, सब चीज़ें हो गई हैं, स्क्रूज टाइट कर दिए गए हैं। चलिए अब नेक्स्ट हम जल्दी से अपनी SSD फिट करते हैं जो हम लेके आए हैं इसके साथ।
सो हेयर द जियोनिक्स की तरफ से आने वाली SSD है 120 GB की हमारे पास। हमने सिर्फ 120 GB यूज़ किया क्योंकि हम एक डेडिकेटेड हार्ड ड्राइव यूज़ करने वाले हैं। सो वी जस्ट नीडेड इट फॉर द C ड्राइव। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से फ्रंट पैकेजिंग SATA 3.0 के साथ आती है 120 GB की SSD जियोनिक्स की तरफ से। लेट्स क्विकली कट द सील एंड ओपन द बॉक्स। कुछ इस तरीके से पैकेजिंग निकली है ट्रांसपेरेंट अंदर से, एंड दिस इज़ आवर SSD जियोनिक्स की तरफ से आने वाली। लेट्स क्विकली फिट दिस SSD ऑल्सो। तो SSD हमने फिट कर ली है। लेट्स नाउ क्विकली पुट इनसाइड द हार्ड ड्राइव। हार्ड ड्राइव लगा लेते हैं। ये वेस्टर्न डिजिटल की कंपनी से आने वाली 500 GB की ग्रीन पावर हार्ड ड्राइव यूज़ करी है हमने। लेट्स क्विकली फिक्स द हार्ड ड्राइव लाइक दिस। इस तरीके से स्क्रू इन करके हमारा हार्ड ड्राइव सेट हो गया है। चलिए हमारी SSD और हार्ड ड्राइव कनेक्ट हो चुकी है और अब हम करेंगे सारे केबल कनेक्शंस। सो लेट्स क्विकली डू द केबल कनेक्शंस। सो लेट्स डू देम इन द टाइम लैप्स एंड क्विकली शो यू। सारे कनेक्शन कर लिए हैं। अब हम करने वाले हैं हमारे फ्रंट पैनल की कनेक्शन सारे। ये हमें अपने जो हमें मदरबोर्ड के साथ गाइड मिला था, स्टार्टर गाइड, उसको देख देख के हमें सारे कनेक्शंस करने। काफ़ी इजी है, लाइट जला के देखना पड़ रहा है। काफ़ी डिटेल्ड और छोटे छोटे लिखे होते हैं, तो हमें सारे कनेक्शंस के रीड करके कनेक्ट करने होते हैं। सो टेक केयर व्हाइल डूइंग दैट। लेट्स क्विकली डू दिस ऑल्सो। चलिए अब सारे कनेक्शन हमारे फ्रंट पैनल के भी हो चुके हैं। लेट्स क्विकली टेक आउट द SATA cables for our hard drive and SSD and plug them in. चलिए वो कनेक्शंस भी कर दिए हमने एंड लेट्स डू सम केबल मैनेजमेंट। साइड्स कर देते थोड़ा सा केबल्स को, सो हौच पौच ना रहे वाइल रनिंग द CPU। हमने सेट कर दिया है। दिस इज़ ऑल, वी हैव असेंबल्ड द PC कम्प्लीटली नाउ। देख सकते हैं थोड़ा सा केबल मैनेजमेंट चल रहा है साइड्स में। सो दिस इज़ ऑल, वी हैव डन द असेंबलिंग पार्ट नाउ। चलिए अपना CPU खड़ा करते हैं एंड पैनल्स को कवर अप करते हैं। सो हमारा कंप्लीट PC बिल्ड हो चुका है, क्लोज हो चुका है। हमने कैबिनेट स्क्रू इन कर दिए हैं, सारे स्क्रूज उसके कम्प्लीटली फिनिश हो गया हमारा असेंबल होना। सो दिस वाज ऑल द PC बिल्ड फॉर यू। ये हमारा PC बिल्ड हो चुका है। लेट्स क्विकली बूट अप द PC एंड इंस्टॉल विंडोज़ एंड शो यू इज ओवरऑल लुक एंड फील ऑफ द कैबिनेट। यू कैन सी इट इज़ आर simple looking Zebronics cabinet with powered by Intel Core i3 1050F and MSI motherboard of 410 series Pro series। हमने एंट eSports का इसके साथ कीबोर्ड माउस यूज़ करा है, जो कि हम अलग अनबॉक्सिंग में आपको शो करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो दिस इज़ हाउ द कीबोर्ड looks like। So this was all the video for you. It was a budget PC build for you. You can see जगह वो कहीं पे भी इंटरनेट पे इस तरीके का PC बिल्ड नहीं मिलने वाला है जो आपको 23 से 24 हज़ार के बजट के अंदर इतना इस स्पेक्स के साथ आपको PC बिल्ड करके दिखा रहा हो। बीट मिस्टर PC वाले और अदर यूट्यूबर्स, यू कैन चेक ऑल देयर वीडियोज़ एंड यू कैन कम बैक टू अस एंड देन सी दिस वीडियो। हमने इस बजट के अंदर बेस्ट कन्फिग्रेशन प्रोवाइड किया है, नॉट एस्थेटिक्स। वी एग्री ऑन द फैक्ट हमने एस्थेटिकली बहुत अच्छा कैबिनेट यूज़ नहीं करा है, बट हमारा बजट बहुत कंस्ट्रेंट था, टाइट था, इसलिए हमने बेस्ट जो वैल्यू निकल सकती थी इस बजट में। आई कैन गारंटी यू इस बजट के अंदर 24,000 के बजट के अंदर आपको इससे बेस्ट वैल्यू कोई प्रोवाइड नहीं कर सकता। आई कैन गारंटी दैट। So this was all the video. I hope you have enjoyed the video. If you have enjoyed the video, please like, share and subscribe to our channel. Like this video and मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ, नेक्स्ट अनबॉक्सिंग के साथ। Till then ख्याल रखिए आप सब अपना। Thank you so much. Peace out.